चिंकी आज के बाद मेरे रूम में आना ही मत। लो तुम अपना पूरा सामान लेके यहाँ से निकल जाओ और ये तुम अपना खिलौना भी लेके जाओ यहाँ से। भैया भैया गेट खोलो और मुझे भी रूम में आने दो, जल्दी से गेट खोलो। ये क्या भैया मुझे बाहर निकाल दिया, आने दो मम्मी को, तो भैया को पता लग पता नहीं पापा को मोबाइल चलाने का आदत कब सुधरेगा। अरे पापा चलो। अरे हट पागल बच्ची कहीं की। अरे ये क्या, पापा हमको पागल बोल रहा है। अभी पापा को मजा सिखाता हूँ, रुक जाओ। पापा का जूता को कचरा में रख देता हूँ और पापा को पता भी नहीं लगेगा। अरे बाप रे, मेरा जूता तो यहीं पर था, मेरा जूता कहाँ गया? चिंकी तुम मेरा जूता देखे हो क्या? पापा मेरे को कुछ नहीं पता आपका जूता कहाँ गया। पापा जब तक जूता ढूंढ रहे हैं, दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक करके और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।